ये हम सब किसान भाई देवास जा रहे हैं ट्रैक्टर जहाँ बनते हैं उनको दिखाने के लिए। सभी किसान मेरे साथ हैं। पप्पू ढाबा जहाँ बहुत फेमस ढाबा है, वहाँ पर रुके हैं हम। यहाँ पर रुक के नाश्ता पानी करा है और अब ये चल दिए हम। ये हमारे 12 ये हमारे किसान भाई देवास जा रहे हैं ये ट्रैक्टर देखने। चलो भैया, अभी पीछे बिठाओगे क्या मेरे को?